अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है। अच्छा, आज हमारा जो वीडियो का जो मेन थीम है वो है गेस द साउंड चैलेंज। कुछ ऑब्जेक्ट्स रखे जाएंगे और वो मैंने गेस करना है कि वो कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलो जी, लाओ जी, पहला ऑब्जेक्ट क्या है और गेस करते हैं वो क्या होगा। दोबारा करो। ये कंघी, Yes. कोम शाबाश बेटा। है, वही है। Yes. दिखाओ। Oh. चलो जी, अब हमारा एक तो गैस मैंने बिल्कुल ठीक ले लिया। अब हम नेक्स्ट गैस करने वाले हैं। यार ये हीटर जो है बहुत ही मजेदार लग रहा है इस टाइम बाहर। अच्छा वाला मेरा ख्याल 8 डिग्री टेम्परेचर चल रहा है बाहर और अंदर बहुत अच्छा। हाँ, स्टार्ट। लो जी, मेरा चैलेंज स्टार्ट है, मुझे पता ही था। यार ये वो आवाज तो शॉपर की। अब मतलब कि ये गैस करने के किस चीज का शॉपर है। ये नूडल्स का शॉपर है। नहीं, दोबारा करो। ओरियो। नहीं. दोबारा करो। टक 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 हो गया। चलो जी, ready? हाँ, रेडी। नेक्स्ट गेस कराओ। हाँ, ये थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। एक मिनट एक मिनट, ये मेरा ख्याल है क्योंकि अब जाहिर बात है मैं घर की जो चीजें मुझे थोड़ा बहुत आइडिया है, इस वजह से शायद मैं माइट भी करेक्टली गेस कर लूं। ये ब्लू बैंड का वो जो क्या कहते हैं, वो जो मक्खन वाला, वो जो ऊपर उसका उसके ऊपर पड़क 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 कर रही है, ऐसी है। गलत. अच्छा, मैंने तो दोबारा करो। Wait. यार क्या चीज है, समझ नहीं आ रही। ये तो किसी भी चीज का यार इस तरह का साउंड हो सकता है, थोड़ा सा थोड़ा सा जरा। हाँ, ऐसे फील करो। Cheating नहीं करनी. नहीं, चीटिंग नहीं कर रहा मैं। दोबारा करो यार। एक टाइम में बड़ी ही ये. कोई कार्ड है। No. एक टाइम पे बड़ा ये Hit item था. हिट आइटम था। अब वो नहीं यार, Very much popular with the kids. वेरी मच पॉपुलर विद द किड्स। कोई टॉय है ये उनका। Yes. फुट। एक मिनट, वो जो फुट्टा तो नहीं होता है टक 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 जो कर रहे होते हैं, No. ऐसे तो नहीं होता है। वो तो नहीं है। पहले खोल लें, अब आप नहीं guess कर सकते. चलो पॉपेट। यार एक तो बिल्कुल ही बीच में मेरा ख्याल है गैस गलत हुआ है हमारा। Okay, are you ready? चलो जी, करो जी शुरू। ये किस चीज का साउंड है यार, ये तो ऊपर से गुजर रहा है। कोई थोड़ा सा इजी होना चाहिए था। अच्छा, दोबारा करो दोबारा करो। यार ये कोई डब्बा है, उसके अंदर कोई चीज है, ऐसा लग रहा है मुझे। लाइक वो दोबारा करो। फील करना. हाँ, फील करा दो। वैसे तो मैं गैस में हार चुका हूँ, आवाज में तो हार चुका हूँ। हाय हाय Brother, what's that? हाय हाय, ये क्या है? हाय हाय हाय। सो ये अच्छा किया, ये मेरे से गैस होना भी नहीं था, बहुत मुश्किल है। चलो जी, अगला गैस करो। यार लास्ट जो गैस था वो बहुत ही ग्रोस किस्म का गैस। अच्छा, ये क्या है? ये तो कोई बुक लग रही है, बुक को जैसे ऐसे कर रही हो तुम, है ना? Yes. ऐसे ही है। Yeah. ये
दोबारा करो क्या ये मुझे पीछे की ज्योमेट्री लग रही है वो जो उसको ढेर सारे भी रिसेंटली जो ली नहीं है वो जिसके ढेर सारे बटन थे Yes. वही Yes. सो यहाँ पर हम अपने वीलॉग को एंड करते हैं और अगर आपको हमारा ये वीलॉग पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं और मैं उन अपने जो माशाल्लाह से मेरे जो इकट्ठे 6 सब्सक्राइबर हो चुके हैं मैं उनको तहे दिल से अपने दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनको इस चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ और उन 6 जवानों को और उन 6 जो हैं जो अजीम उल शान जो शख्सियात हैं उनको मैं सलाम पेश करता हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी वजह से हमारा जो है वो चैनल आहिस्ता आहिस्ता ग्रो होने लग गया है। सो थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।